हेलो दोस्तों, अगर आप हमेशा स्वस्थ और मस्त रहना चाहते हैं तो मेरे चैनल को हरे कृष्णा योग मंदिर मीना को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद। हरे कृष्णा योग मंदिर में आप सभी का स्वागत है। मुद्रा की इस श्रृंखला में आज हम एक नई मुद्रा सीखेंगे जिसका नाम है शिवलिंग मुद्रा। शिव विनाश और परिवर्तन के हिंदू देवता हैं। यह माना जाता है कि यह मुद्रा हमें बीमारियों से दूर रखती है। इसे सीधी मुद्रा भी कहा जाता है। शिवलिंग मुद्रा जो तनाव और चिंता को दूर भगाती है, शरीर को निरोगी बनाने के साथ संकल्प शक्ति भी बढ़ाती है। योग मुद्रा यह योग की विशेष पद्धति है दोस्तों, जिसमें हाथ को खास तरह से रखकर शरीर की प्राण ऊर्जा का उपयोग कर मन चाह लाभ लिया जाता है। योग हस्त मुद्रा से शरीर को स्वस्थ और निरोगी रखा जा सकता है। साथ ही शारीरिक और मानसिक विकारों को दूर किया जा सकता है। अगर आप अधिक तनाव या डिप्रेशन से परेशान रहते हैं और आपका मन किसी भी कार्य में नहीं लग रहा है तो आप योग हस्त मुद्रा में शिवलिंग हस्त मुद्रा कर अपने तनाव को दूर भगा सकते हैं और ऊर्जावान महसूस कर सकते हैं। शिवलिंग मुद्रा को ऊर्जादायक मुद्रा भी कहा जाता है। अगर आप कभी भगवान शिव के मंदिर में गए हैं तो आपने वहां पर शिवलिंग अवश्य देखा होगा। शिवलिंग हस्त मुद्रा में भी आपके हाथ का आकार शिवलिंग के समान ही होता है। शिवलिंग हस्त मुद्रा को इंग्लिश में अपराइट मुद्रा कहा जाता है। जब भी आप तनाव या किसी बात से परेशान हो तो ऐसे में आप इस मुद्रा के अभ्यास से समय को बहुत ही एनर्जेटिक महसूस करेंगे। इसके अलावा इस मुद्रा के अभ्यास से आरोग्य में भी वृद्धि होती है। शिवलिंग मुद्रा मीन्स एनर्जी ऑफ शिवा एंड शक्ति बोथ। राइट हैंड ऊपर है इसलिए वो शिवा है और लेफ्ट हैंड यानी वो शक्ति का प्रतीक है। सीखेंगे करने का तरीका विधि। योगासन की चटाई बिछा लेंगे। वज्रासन, पद्मासन या सुखासन में बैठ जाएंगे। आपका हेड, आपका नेक, आपका बैक एकदम स्ट्रेट रहेगा। आप नीचे नहीं बैठ सकते हैं तो ऊपर कुर्सी पर आराम से, सोफ़ा पर और पलंग पर भी बैठ के इस मुद्रा का अभ्यास कर सकते हैं। अपने बाएं हाथ यानी लेफ्ट हैंड को प्याले की आकृति जैसा बनाएं और नाभि के सामने रखें। सभी उंगलियां एक दूसरे से जुड़ी होनी चाहिए जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। इसके बाद दाएं हाथ यानी राइट हैंड को फिस्ट जैसा बना के यानी मुट्ठी जैसा बनाकर आप बाएं हाथ यानी लेफ्ट हैंड के ऊपर रखेंगे। अंगूठा ऊपर उठा होना चाहिए जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। अपने हाथों को पेट की सीध में रखते हुए इस मुद्रा का अभ्यास करें। इस मुद्रा को कहीं भी किसी भी समय किया जा सकता है, लेकिन मॉर्निंग और इवनिंग टाइम बेस्ट बताया गया है। इस मुद्रा को 15 से 45 मिनट्स तक किया जा सकता है। आप एक साथ 45 मिनट्स नहीं कर सकते हैं तो 15, 15, 15 के 3 स्लॉट्स में भी कर सकते हैं। जब भी इस मुद्रा का अभ्यास करेंगे पूरा ध्यान श्वासों की गति के ऊपर केंद्रित रहेगा। अब बात करेंगे इस मुद्रा को करने से होने वाले फायदों की। इस मुद्रा से शरीर में हीट उत्पन्न होती है, इसलिए ठंड के दिनों में यह मुद्रा अधिक उपयोगी है क्योंकि यह फेफड़ों यानी लंग्स में जमा बलगम ढीला करती है, बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है और खांसी में राहत देती है। इस मुद्रा का अभ्यास करने से वेट लॉस भी होता है। यह मुद्रा वेट लॉस के लिए उपयोगी मानी जाती है। यह मुद्रा देखने में बहुत आसान है और साधारण लगती है, लेकिन इसके कई सारे लाभ हैं। इस मुद्रा को एनर्जी बूस्टर भी कहा जाता है यानी ऊर्जा वर्धक।
ऐसे में थकान, असंतुष्टि, सुस्ती, काम करने की इच्छा न होना, इन सारी प्रॉब्लम में डिप्रेशन, इन सारे प्रॉब्लम में यह मुद्रा खास उपयोगी मानी जाती है। यह व्यक्ति को ऊर्जावान बनाती है। डिप्रेशन की स्थिति से निपटने के लिए भी मुद्रा काफ़ी प्रभावशाली है। किसी भी प्रकार के मानसिक तनाव और दबाव की स्थिति में यह मुद्रा आपके लिए उपयोगी है। जब भी दोस्तों आप किसी किस्म का दबाव या प्रेशर महसूस करें, तब आप इस मुद्रा का अभ्यास करेंगे तो तुरंत फ़ायदा होगा। इस मुद्रा का अभ्यास करने से मन को शांति मिलती है, साथ ही यह आत्मविश्वास को भी बढ़ाने में उपयोगी है। इस मुद्रा को यदि आप ठंड के दिनों में करेंगे तो ठंड से रिलेटेड कई प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगे। सर्दी जुकाम जैसी समस्याओं से आपको तुरंत छुटकारा मिल जाएगा। पॉजिटिव सोच को बढ़ाने के लिए भी शिवलिंग मुद्रा कर सकते हैं। अस्थमा, निमोनिया और ट्यूबरक्लोसिस जैसी समस्याओं में उत्पन्न हुई खांसी भी इस मुद्रा से ठीक हो सकती है अगर आप नियमित अभ्यास करें तो। इस मुद्रा को करने में कुछ सावधानियां भी बरतनी चाहिए। नंबर 1, यदि कोई व्यक्ति अल्सर या एसिडिटी से पीड़ित है, यानी एसिडिटी उसको रहती है और अल्सर है, तो उसे यह मुद्रा बिल्कुल नहीं करनी है। नंबर 2, गर्मी ज़्यादा हो, टेम्परेचर ज़्यादा हो, गर्मी बर्दाश्त नहीं होती हो, तो भी इस मुद्रा का अभ्यास नहीं करना चाहिए। नंबर 3, प्रॉब्लम के ठीक हो जाने के बाद, यानी जिस पर्पज़ के लिए ये मुद्रा हम कर रहे हैं, हम उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं, अभ्यास कर रहे हैं, वो पर्पज़ सॉल्व हो जाए, प्रॉब्लम ठीक हो जाए, तो इस मुद्रा का अभ्यास तुरंत बंद कर देना चाहिए। मुद्राज का अभ्यास करते रहें और स्वस्थ जीवन जिएं। इसी शुभकामना के साथ मैं विदा लेती हूँ। हमेशा स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, प्रेम से रहें। धन्यवाद।